एक दिन एक लड़का सड़क पर जा रहा था। तभी उसने एक बकरी को दर्द से चिल्लाते हुए देखा। वो समझ गया कि बकरी प्रसव पीड़ा में है और उसे मदद की जरूरत है। उसने बिना देर किए अपने मोबाइल से एम्बुलेंस को कॉल किया। कुछ ही समय में एम्बुलेंस आ गई और वो बकरी को अस्पताल ले गया। हर पल कीमती था। डॉक्टरों ने तुरंत ऑपरेशन का फैसला किया। ऑपरेशन सफल रहा और बकरी ने 2 सुंदर बच्चों को जन्म दिया। लड़के की खुशी का ठिकाना न रहा। उसकी सोच और मदद ने 2 नन्ही जानों को सुरक्षित जीवन दिया। ये सच्ची मानवता की मिसाल थी।